दोस्तों, ये है एक लड़का होता है। ये चौकस लेकर आता है और उसे फाड़ के खाने ही लगता है। जो तुम उसकी गर्लफ्रेंड आ जाती है और इसे रोक लेती है और एक वीडियो दिखाने लगती है, जिस वीडियो में दिखाया गया होता है कि एक लड़का चौकस लेकर उसके चॉकलेट लगाकर जैसे ही उसे घूमता है वह तो कल्ले का हो जाता है। फिर यह लड़का भी करने जाता है। फिर यह लड़का जैसे ही चौकस निकलता है वह उसे मरोड़ने जाता है। इसके आगे देखने से पहले चौकस कली का होते हैं या नहीं? आपको हमारा शॉट अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए। ये चौक स्टॉक लेकर होता ही नहीं है। ये एक्सपेरिमेंट ठीक होता है। फिर लड़की भाग जाती है और लड़का गुस्से में उसके पीछे भागता है।